अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको लेकर आई हूँ अपने सबसे ज़्यादा मोस्ट फेवरेट परेसीना स्टोर में गाइस। और ये मेक्सिको का सबसे मशहूर बहुत ही फेमस स्टोर है जहाँ पर आपको घर से रिलेटेड हर चीज़ मिलती है, जिसमें कर्टन्स हैं, कारपेट्स हैं, ब्लैंकेट हैं, इवन के घर की जो भी डेकोर आइटम्स होते हैं वो आपको हर तरह की यहाँ पर चीज़ें मिल अवेलेबल हैं एक ही छत के नीचे। और जो सबसे बड़ी मज़े की बात जो मुझे लगती है, यहाँ पर अनसिला कपड़ा भी मिलता है। लेकिन आज मैं आपसे सिर्फ इसके डेकोर आइटम वाली साइड जो है वो शेयर कर रही हूँ, क्योंकि परेसीना की ये ब्रांच सबसे बड़ी है गाइस। और मैं आई हूँ, मुझे कुछ फेक फ्लावर्स लेने थे और कुछ कपड़े भी देखती हूँ मैं अगर मुझे टाइम मिलता है तो। लेकिन अभी मैं सिर्फ इस साइट पे आपको वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि मैंने कैप्चर की है, क्योंकि कपड़ों वाली साइट पे एक तो मुझे परमिशन नहीं मिल रही और बहुत बड़ा है ये परेसीना गाइस, बहुत बड़ा स्टोर है यहाँ पर। और पूरा दिन भी अगर मैं इसकी वीडियो बनाऊँ ना तो ट्रस्ट मी फिर भी जो है ना बहुत सारे आइटम रह जाएंगे। तो अभी जो है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये कुछ क्रिसमस के आइटम हैं। आप लोग देख रहे होंगे क्रिसमस आने वाली है और हर जगह आपको यही सब नज़र आएगा। किसी भी मॉल में आप चले जाएं, किसी भी बड़े स्टोर पे चले जाएं, यही सारी चीज़ें आपको सब तरफ नज़र आएंगी। और काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें भी हैं इसमें। और गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मुझे जो है वीडियो बनाने की परमिशन नहीं मिल रही थी, लेकिन फिर भी देखें मैंने हिम्मत नहीं हारी, ढीठ बनकर मैं जो है छुप छुपा कर ये वीडियो बना ली आप लोगों के लिए। क्योंकि एक तो आपको पता है कि सिक्योरिटी इश्यूज़ भी होते होंगे यहाँ पर बहुत सारे, काफ़ी जगहों पे जहाँ पे जो है ना परमिशन नहीं मिलती। सो मैंने फिर भी जो है जितना मैं बना सकती थी मैंने कोशिश की कि मैं आप लोगों को भी दिखाऊं ये स्टोर में कितनी खूबसूरत जो है चीज़ें पड़ी हुई हैं। और बहुत ही जो है ना खूबसूरत डेकोर आइटम्स हैं स्पेशली घर के लिए। तो मैंने सोचा कि चलो क्यों ना थोड़ी बहुत वीडियो तो बना ही लेती हूँ मैं। अभी मुझे जो है घर के लिए कुछ फेक फ्लावर्स लेने थे और दिल चाह रहा था गाइस कि मैं ये सारे के सारे फ्लावर्स अपने घर ले जाऊँ। ट्रस्ट मी, देखिए देखने में तो ये बिल्कुल ओरिजिनल लग रहे हैं, हालांकि ये फ़ेक हैं और बहुत एक्सपेंसिव भी हैं। लेकिन इनको देखे बगैर रहा भी नहीं जाता और इनको लिए बगैर भी रहा नहीं जाता। तो मैं अभी इसमें से डिसाइड करती हूँ कि मुझे कौन सा लेना है और फिर घर जाके मैं आपको बताऊँगी कि मैंने कौन से फ़्लावर्स लिए हैं। और ये देखिएगा इस कितने खूबसूरत फ़्लावर्स हैं। तो अभी गाइस मैं आ चुकी हूँ घर और मैं जो है जल्दी से मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ जो मैंने फ़्लावर्स लिए हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं, ये रेड और ऑरेंज की टोन में है। और ये जो है येलो कलर में मैंने लिए, मुझे ये भी बहुत अच्छे लगे। और इसके साथ ही जो है ग्रीन में भी मैंने कुछ लिए हैं। और गाइस ट्रस्ट मी, वहाँ पे इतनी ज़्यादा वैरायटी थी, आप लोगों ने खुद भी देखा कि एक से बढ़कर एक जो है कलर था और एक से बढ़कर एक डिज़ाइन था। और मैं इतनी कंफ्यूज थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं कौन सा छोड़ूं और कौन सा ले लूं। और ये मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट हैं जो वाइट वाले हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी भी है। और इसमें वाइट रोज़ आपने देखा है, ये माशाल्लाह से बिल्कुल जो है ना नेचुरल लग रहा है, ये बिल्कुल फ़ेक फ्लावर्स नहीं लग रहे, ख़ास तौर पर ये जो वाइट वाले हैं। तो मैं इंशाल्लाह इनका DIY करूँगी, तो मैं आपको आने वाली कुछ वीडियोस के अंदर मैं शेयर करूँगी आपके साथ कि इनको मैंने किस तरह से डेकोरेट किया। और अभी जो मैं आपके साथ ये कपड़े एंड सिले शेयर कर रही हूँ, ये कपड़ा भी मैंने पारिसीना से ही ख़रीदा है। ये प्रिंट्स मुझे काफ़ी अच्छे लगे और मुझे जब भी कपड़े वगैरह लेने होते हैं अपने लिए घर पहनने के लिए या घर से बाहर, तो मैं हमेशा पारिसीना ही को जो है प्रेफर करती हूँ। हमेशा पारिसीना से ही जाकर मैं ये कपड़े वगैरह लेती हूँ। यहाँ पर आपको हर किस्म के जो है ना कपड़ा मिल जाता है, जो कि पाकिस्तान में जिस तरह कि आपको पता है कि बहुत बेशुमार वैरायटी होती है, इसी तरह पारिसीना में भी आपको हर किस्म का कपड़ा मिल जाता है इजीली। तो जो आपको सबसे पहला वाला मैंने दिखाया था वो कुछ जर्सी टाइप कपड़ा है, और ये जो येलो वाला और जो ब्लू वाला है ये जो है लिलन का है। और अभी इंशाल्लाह मैं कुछ ही दिनों में इंशाल्लाह इनको जो है, बस आज मैं इनकी कटिंग करने वाली हूँ और अब बैठ के सोचूंगी कि मैंने इनका क्या डिसाइड करना है, क्या बनाना है। इनको शलवार कमीज़ बनानी है या फिर कोई मैक्सी लॉन्ग ड्रेस बनानी है,
क्योंकि मुझे किमोनो बहुत पसंद है, तो मैं जो है वो सोच रही हूँ कि हो सकता है मैं इसका किमोनो बना लूँ। और ये गाइस नेक्स्ट डे की वीडियो है। बच्चे सुबह सुबह उठे, बस नाश्ता वगैरह किया, और आपको पता है कि संडे का दिन हो तो बस बच्चों का जो है ना दिल नहीं लगता घर में। बस उनको पता होता है कि आज छुट्टी है तो आज ज़रूर कहीं ना कहीं जाना है। तो बस मौसम बहुत अच्छा था, बहुत अच्छी धूप निकली हुई थी, तो हमने सोचा कि क्यों ना बच्चों को कहीं बाहर लेके जाया जाए और किसी नई जगह पर जाएं, क्योंकि बच्चे एक ही जगह जा जाकर बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं। और जैसे गाइस हम लोग मेट्रो स्टेशन के बाहर आए तो साथ ही इतनी तेज़ बारिश हो गई कि पूछे मत। बारिश थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। और मेक्सिको का मौसम बिल्कुल ऐसा ही है गाइस, कुछ पता नहीं चलता कब अचानक से बारिश हो जाए। और मैं हमेशा जो है अपने बैकपैक में अम्ब्रेला ज़रूर रखती हूँ, लेकिन आज इत्तेफाक से मैं रखना भूल गई और बहुत देर तक हम लोग मेट्रो स्टेशन पे ही खड़े रहे इसी इंतज़ार में कि शायद बारिश रुक जाए, लेकिन बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। क्यों नहीं निकल रहे? क्यों नहीं निकल रहे? और बल्कि और भी तेज़ हो गई थी। और मैं सोच रही थी कि घर जो है वापस चले जाते हैं, लेकिन बच्चे घर से तैयार होकर जब निकल आते हैं ना तो आपको पता है कि फिर अगर उनको कहा जाए कि वापस जाना है तो फिर आप सोच सकते हैं, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना मुश्किल हो जाता है बच्चों को हैंडल करना। तो मुझे पता था कि मैं बच्चों से अगर ऐसा कहूँगी तो वो अभी यही रोना पीटना डाल देंगे, तो मैंने सोचा कि चलो वेट कर लेते हैं बारिश का। लेकिन बारिश नहीं रुक रही थी, तो फिर जो है हम लोगों ने ऊबर मंगवा ली और बच्चों को जो है हम लोग मरकाडो दे पीसेस में लेकर गए। मतलब ऐसी मार्केट थी जहाँ पर हर तरह की मछलियाँ थी और उनके एक्वेरियम्स वगैरह थे, और एक्वेरियम के जो सजाने की जो भी चीज़ें वगैरह होती हैं, डेकोर्स वगैरह, वो सब थी वहाँ पर। और जब वहाँ हम पहुँचे तो बहुत रश थी गाइस वहाँ पर। और गाइस मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पर इतनी रश होगी। मैं ख़ुद भी फ़र्स्ट टाइम विज़िट कर रही थी और मैं सोच के आई थी कि मैं बड़ा अच्छा व्लॉग बनाऊंगी, लेकिन वीडियो बनाना तो दूर की बात, ट्रस्ट मी वहाँ चलना मुश्किल हो गया था बच्चों के साथ, बहुत मुश्किल से। खैर बच्चों ने फिर भी बड़ा एंजॉय किया। आपको पता है बच्चे तो हर जगह घर से बाहर जाके एंजॉय कर ही लेते हैं, उनको फ़न करना आता है। बस वहाँ पर इतनी ज़्यादा मछलियाँ थी, ढेर सारे खूबसूरत एक्वेरियम्स थे, तो बस बच्चे वो देख देख कर खुश हो रहे थे।
और अजान साहब ने वहाँ से अपना छोटा सा एक्वेरियम भी लिया और ढेर सारी मछलियाँ भी ले ली। हालांकि मैं इस हक़ में बिल्कुल भी नहीं थी क्योंकि हमारे घर में ऑलरेडी 2 हैं छोटी छोटी सी, और उनको संभालना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो भी मेरी ड्यूटी है एज़ यूजुअल। आपको पता है कि बस माओं के सारे काम होते हैं, बच्चों के शौक़ भी पालना और बच्चों को भी पालना, तो ये सब तो चलता रहता है। सो मेरे 1000 बार मना करने के बावजूद अजान साहब ने वहाँ से ले लिए अपनी फ़िश भी और एक्वेरियम भी। और अभी हम लोग, बहुत भूख लग रही थी, खाना खाने आ गए हम लोग एक रेस्टोरेंट में जहाँ पे वेजिटेरियन पिज़्ज़ा था और हम लोगों ने खाया, बहुत इन्जॉय किया। आप देख रहे हैं अजान का सर बिल्कुल भीग चुका है, उसके बाल बिल्कुल गीले हो चुके हैं और फिर भी मज़ा आ रहा था उसको। और ये जो आपको अजान की नेक पे टैटू नज़र आ रहा है गाइस, ये टैटू हरगिज़ नहीं है, ये स्टिकर्स हैं। और अभी हम लोग जो है बस यहाँ से पिज़्ज़ा खाएंगे, मज़ेदार सा पिज़्ज़ा। ये था मशरूम का बना हुआ और बहुत ही मज़े का था। बारिश में भी खूब भीगे बच्चे, क्योंकि घर में भी जब हम लोग होते हैं, बारिश जब भी होती है ना, तो बच्चे पातियों में निकल जाते हैं और भीग जाते हैं, नहीं देखते कि वो गर्मी की बारिश हो रही है या सर्दी की बारिश हो रही है। तो मेरे बच्चों को बारिश में भीगना बहुत पसंद है। एक वक्त था कि मुझे भी था शादी से पहले, लेकिन अब तो है बिल्कुल भी नहीं। तो ये था गाइज़ हमारा वीकेंड। आई होप आप सबका वीकेंड भी बहुत अच्छा गुजरा होगा। और अभी मैं लूँगी आपसे इजाज़त क्योंकि वक्त हो चुका है हमारे वापस घर जाने का। इंशाल्लाह बहुत जल्द मुलाकात होगी आप सबसे मेरे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। उसे कुछ नहीं होगा, तुम इधर आओ। बैठी हुई है।